हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। आई होप आप सब अच्छे होंगे। मेरा नाम है जावेद और आप देख रहे हैं टेक्निकल उस्ताद। आज की इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा कि कैसे सैमसंग गैलेक्सी S7 Edge के डिस्प्ले का ग्लास चेंज किया जा सकता है अगर डिस्प्ले का ग्लास टूट जाए। टच और डिस्प्ले आपकी सही वर्क करे ग्लास टूट जाने के बाद, तो कैसे टूटे हुए ग्लास को निकालकर सेम उसी ओरिजिनल डिस्प्ले पर ओरिजिनल ग्लास लगाया जा सकता है। दोस्तों, किसी भी स्मार्टफोन के टच डिस्प्ले ग्लास के प्राइस के बारे में अगर आपको जानना है तो प्लीज़ मेरे इंस्टाग्राम अकाउंट पर मैसेज कीजिए या मेरे व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज कीजिए, मैं आपको वहाँ पर रिप्लाई दूंगा। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि आपको मेरे आने वाली वीडियो मिलती रहे। चलिए शुरू करते हैं।
दोस्तों आपको मेरी ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।